हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज हम आ गए एक नई वीडियो के साथ में। तो आज जो हम क्रंच करेंगे वो करेंगे स्लेट पेंसिल का। आप देख सकते हैं मेरे हाथ में। तो आज हम इन्हीं का ही क्रंच करेंगे फ्रेंड्स। तो क्रंच करते स्टार्ट। मैंने दिया था डिजाइन वाला जो ब्रोकन हो गया।
होल।